डियर फ्रेंड्स, वीडियो के इस पार्ट में हम लोग देखिए रेलवे इस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड डिसिप्लिन एंड अपील रूल के तहत देखिए बोर्ड पर ये जो 20 क्वेश्चन नोट है उसी के बारे में स्टडी करेंगे। देखिए ये बताना बहुत ही जरूरी है कि हर रेलवे के एग्जाम में इस्टेब्लिशमेंट से भी क्वेश्चन आता रहता है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, अंडर विच रूल ऑफ DAR ए एम्प्लॉय कैन बी सस्पेंडेड। देखिए किस रूल के अंतर्गत, DAR के किस रूल के अंतर्गत जो है एम्प्लॉय को सस्पेंड किया जा सकता है। तो रूल 9। सेकंड क्वेश्चन है, विच डिडक्शन इज प्रोहिबिटेड। देखिए किस डिडक्शन को प्रोहिबिट किया गया है, रोका गया है, फ्रॉम सबसिस्टेंस अलाउंसेस। तो देखिए एक्चुअल में PF और कोर्ट अटैचमेंट इसको रोका गया है कि जो है एक्चुअल में ये डिडक्शन नहीं होगा, ये जो है ये डिडक्शन नहीं होगा। देखिए इसके अलावा जो है ये आपको ये बताना भी जरूरी है कि सस्पेंडेड एम्प्लॉय के लिए ये बात की गई है, फॉर व्हाट पीरियड इन पुलिस कस्टडी इज सफिशिएंट टू पुट एन एम्प्लॉय अंडर डीम्ड सस्पेंशन। देखिए एक्चुअल में मान लीजिए कि कोई रेलवे एम्प्लॉय जो है पुलिस कस्टडी में आ गया, देखिए तो उसे जो है डीम्ड सस्पेंशन, मतलब उसे डीम्ड सस्पेंशन डीम्ड किया जाएगा। तो कितने आवर भाई पुलिस कस्टडी में रहने का क्या ड्यूरेशन है, तो आफ्टर 48 आवर के बाद उस रेलवे एम्प्लॉय को डीम्ड टू सस्पेंशन। देखिए फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, व्हाट इज परसेंटेज सबसिस्टेंस अलाउंस that can be increased if suspension period is increased due to administrative reason। देखिए मान लीजिए एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन की वजह से जो सस्पेंशन पीरियड है वह इंक्रीज करना पड़ रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन से। तो जो सस्पेंडेड एम्प्लॉय है उसको जो है जो सबसिस्टेंस अलाउंस मिलता है उसमें 25%, देखिए इसका आंसर है 25% तक इंक्रीज किया जा सकता है। देखिए फिफ्थ नंबर का जो क्वेश्चन है, हु इज कॉम्पिटेंट टू इशू प्रिविलेज पास टू ए सस्पेंडेड रेलवे एम्प्लॉय। देखिए कौन सा अथॉरिटी कॉम्पिटेंट है जो कि प्रिविलेज पास जो है इशू कर सकते हैं सस्पेंडेड रेलवे एम्प्लॉय के लिए, तो वह है डिसिप्लिनरी अथॉरिटी, वह है डिसिप्लिनरी अथॉरिटी। 6 नंबर का क्वेश्चन, व्हाट डज NIP स्टैंड फॉर। NIP का मतलब क्या होता है, NIP का फुल फॉर्म क्या होता है, तो नोटिस ऑफ इम्पोजिशन ऑफ पेनाल्टी। फिर से देख लीजिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है NIP, नोटिस ऑफ इम्पोजिशन ऑफ पेनाल्टी। जो 7th नंबर का क्वेश्चन है, व्हाट इनक्लोजर्स आर मैंडेटरी विथ SF11। SF11 के साथ कौन सा जो है इनक्लोजर मैंडेटरी है, लगाना जरूरी है। तो देखिए
कॉपी ऑफ चार्जेज इन फॉर्म ऑफ इम्पुटेशन। देखिए इसका मतलब होता है इल्जाम के रूप में आरोपों की प्रतिलिपि। समझ गए होंगे, इल्जाम के रूप में आरोपों की प्रतिलिपि। देखिए कॉपी ऑफ चार्जेज, चार्जेज की इन द फॉर्म ऑफ इम्पुटेशन, इल्जाम के रूप में, इल्जाम के रूप में, चार्ज का मतलब आरोप। तो देखिए इल्जाम के रूप में आरोपों की प्रतिलिपि, उसी को कहते हैं आरोप पत्र। ठीक है, देखिए 8 नंबर का जो क्वेश्चन है, एन अपील टू पनिशमेंट इम्पोज्ड बाय डीआरएम। मान लीजिए पनिश जो है, पनिशमेंट किसने दिया? डीआरएम महोदय ने दिया। कैन बी मेड टू जीएम, मतलब भाई देखिए डीआरएम साहब ने अब पनिशमेंट दिया, तो अपील जो है जीएम को किया जा सकता है? तो नो, जीएम को नहीं किया जा सकता है। देखिए एचओडी को, किसको किया जाएगा? एचओडी को। और जब एचओडी पनिशमेंट देते हैं तो उसके खिलाफ अपील जो है जीएम को किया जाता है। देखिए 9th नंबर का क्वेश्चन, व्हेन ए पर्सन हैज बीन सेंट बाय द कोर्ट टू जेल। मान लीजिए कोई रेलवे एम्प्लॉई है, उनको जेल भेजा जाता है, जेल कोर्ट के द्वारा जेल भेजा जाता है। तो अंडर विच रूल ऑफ डी&आर कैन बी रिमूव्ड फ्रॉम सर्विस। भाई उस एम्प्लॉई को किस रूल के तहत रिमूव्ड फ्रॉम सर्विस का डीएआर लागू किए जाएगा? तो देखिए एक्चुअल में रूल 14 के तहत, रूल 14 के तहत। 10th नंबर का क्वेश्चन है, देखिए फॉर्म इज इशू टू नॉमिनेट प्रेजेंटिंग ऑफिसर। जो प्रेजेंटिंग ऑफिसर होते हैं उनके लिए कौन सा फॉर्म जो है इशू किया जाता है? तो देखिए SF8, देखिए ये मेजर पेनाल्टी में इशू किया जाता है, तो ये जो है SF8। देखिए 11th नंबर का क्वेश्चन है, व्हाट इज द टाइम लिमिट अंडर डी&आर फॉर इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग पनिशमेंट। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि व्हाट इज टाइम लिमिट। टाइम लिमिट क्या है अंडर डी&आर फॉर इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग पनिशमेंट। मान लीजिए पनिशमेंट को इंक्रीज करना हो या डिक्रीज करना है, तो उसके लिए टाइम लिमिट क्या है? तो देखिए 6 months एंड 1 year रिस्पेक्टिवली फ्रॉम डेट ऑफ इशू ऑफ एनआईपी। इसका मतलब हुआ कि भाई जब आप एनआईपी इशू किए हैं तो बढ़ाना है, तो देखिए साफ लिखा है बढ़ाना है तो एनआईपी से 6 माह मतलब 6 month, तथा घटाना है तो एनआईपी से 1 वर्ष। ये है टाइम लिमिट। देखिए इसमें जो है क्लियर सी बात लिखा हुआ है इंग्लिश में, 6 months एंड 1 year रिस्पेक्टिवली फ्रॉम द डेट ऑफ इशू ऑफ एनआईपी। रिस्पेक्टिवली का मतलब है, देखिए यहां पर 2 वर्ड है ना भाई। देखिए जो टाइम लिमिट एंड डीएआर, इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग पनिशमेंट है, इंक्रीजिंग करना है या डिक्रीज करना है, तो इसीलिए रिस्पेक्टिवली लगा हुआ है। देखिए 12 नंबर का क्वेश्चन क्या है, अंडर डी&आर इंक्वायरी ऑफिसर हैज द राइट टू कॉल विटनेस whether it is admissible in witness act।
देखिए तो एस, इसका मतलब ये हुआ कि इंक्वायरी ऑफिसर जो है को राइट है किसके लिए? कॉल विटनेस के लिए, कॉल विटनेस के लिए। ये जो है बात समझिए, एडमिसिबल इन विटनेस एक्ट। तो हां, 13 नंबर का क्वेश्चन क्या है? विच फॉर्म इज इशूड फॉर कॉमन प्रोसीडिंग इन D&AR प्रोसीडिंग। तो देखिए कौन सा फॉर्म जो है इशू किया जाता है कॉमन प्रोसीडिंग के लिए? तो देखिए SF10। 14th नंबर का क्वेश्चन है, विच स्टैंडर्ड फॉर्म इज इशूड फॉर इशूइंग चार्जशीट टू रिटायर्ड एम्प्लॉय। मान लीजिए कोई रिटायर्ड एम्प्लॉय है, उसके विरुद्ध चार्जशीट जो है इशू करना है, तो वह SF14 पर इशू किया जाता है, वह SF14 पर इशू किया जाता है। देखिए अब 15th नंबर का क्वेश्चन है, हु इज द सुप्रीम डिसिप्लिनरी अथॉरिटी? कौन जो है सुप्रीम डिसिप्लिनरी अथॉरिटी होते हैं? तो देखिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। देखिए 16th नंबर का क्वेश्चन है, अपील अगेंस्ट द प्रेसिडेंट्स ऑर्डर कैन बी मेड टू। भाई देखिए अपील अगेंस्ट मतलब प्रेसिडेंट्स ऑर्डर, प्रेसिडेंट के ऑर्डर के अगेंस्ट अपील किया जा सकता है। तो देखिए यहां पर नो अपील कैन बी मेड, नहीं, अपील नहीं किया जा सकता है। 17th नंबर का क्वेश्चन है, इन विच D&AR रूल इज प्रोविजन फॉर पेनाल्टीज गिवन। तो देखिए एक्चुअल में किस D&AR रूल के तहत प्रोविजन किया गया है पेनाल्टी देने का? तो रूल 6 के अनुसार, रूल 6 के अनुसार। देखिए 18th नंबर का क्वेश्चन क्या है, अंडर विच D&AR रूल इज प्रोविजन फॉर रिवीजन गिवन। भाई देखिए रिवीजन के लिए प्रोविजन, तो रूल जो है 25 के अनुसार, रूल 25 के अनुसार। देखिए अंडर विच D&AR रूल इज द प्रोसेस आर इम्पोजिंग मेजर पेनाल्टी। भाई देखिए जो मेजर पेनाल्टी इम्पोज किया जाता है या प्रोसेस किया जाता है किस रूल के तहत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रूल 9 के तहत, रूल 9 के तहत। देखिए 20 नंबर का क्वेश्चन क्या है, अंडर विच D&AR रूल, मतलब देखिए D&AR रूल के तहत भाई प्रोविजन फॉर रिव्यू, प्रोविजन फॉर रिव्यू किस रूल के अनुसार जो है होता है? तो देखिए रूल 25A, रूल 25A। देखिए यहां मुझे बताना यह जरूरी है कि रिव्यू अलग होता है और देखिए रिवीजन अलग होता है। रिवीजन देखिए यहां पर रिवीजन अलग है, ये रूल 25 के अनुसार होता है, और रिव्यू जो है रूल 25A के अनुसार होता है। तो देखिए इस तरह से ये 20 क्वेश्चन था और उसके आंसर आपको बता दिए गए। तो जिन फ्रेंड्स को स्क्रीनशॉट लेना है तो वो ले सकते हैं। वीडियो का ये पार्ट यहीं पर समाप्त होता है। अगले पार्ट में हम न्यू आइटम के साथ फिर आपसे मिलेंगे। धन्यवाद।